नमस्कार दोस्तों, आपके YouTube चैनल सही खुराक में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज आप सभी के लिए एक आयुर्वेदिक चूर्ण के बारे में जानकारी लेकर आई हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हुए कौन सा चूर्ण है जिसके बारे में मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ। तो दोस्तों, इस चूर्ण का नाम है सीतोपलाद। सीतोपलाद चूर्ण खाने से हमें क्या क्या फ़ायदे होते हैं और इस चूर्ण को कैसे खाना चाहिए, इसका खाने का सही तरीका क्या होता है, इन सभी जानकारियों को पाने के लिए आप हमारे वीडियो के लास्ट तक बने रहें। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं सीतोपलाद चूर्ण खाने से हमें क्या क्या फ़ायदे होते हैं। सीतोपलाद चूर्ण खाने से हमें बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। यह एक आयुर्वेदिक पाउडर है, जड़ी बूटियों से बना हुआ एक आयुर्वेदिक चूर्ण है। सीतोपलाद चूर्ण में तुलसी, मुलेठी, पिपली कई सारी चीज़ें मिली हुई हैं। इसको खाने से आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। यह खांसी के लिए बहुत ही लाभकारी है। अगर आप खांसी से परेशान हैं और आपकी खांसी नहीं जा रही हो और आपको बार बार खांसी आ रही हो और आपको सर्दी, खांसी, जुखाम हो, तो आप सीतोपलाद चूर्ण खाएं। सीतोपलाद चूर्ण खाने से आपकी खांसी तुरंत बंद हो जाएगी। यह बहुत ही अच्छा होता है। सीतोपलाद चूर्ण आप किसी भी मेडिकल स्टोर से या फिर आयुर्वेदिक शॉप से खरीद सकते हैं। यह आपको सभी मेडिकल स्टोरों पे आसानी से मिल जाएगा। आप किसी भी कंपनी का खरीद सकते हैं, चाहे डाबर का हो, चाहे वैद्यनाथ का हो, चाहे पतंजलि का हो। किसी भी कंपनी का आप सीतोपलाद चूर्ण ले सकते हैं। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं सीतोपलाद चूर्ण खाने का सही तरीका क्या होता है और इसे हमें कैसे खाना चाहिए और दिन में कितनी बार खाना चाहिए। सीतोपलाद चूर्ण खाने का सही तरीका यह होता है कि आप इसे दिन में 2 बार खाएं, सुबह और शाम को। एक छोटा चम्मच सीतोपलाद चूर्ण लें और उसमें 1 चम्मच शहद या हनी मिला दें। दोनों मिक्स करके आपको सुबह शाम खाना है। इसे बच्चे बड़े सभी लोग खा सकते हैं। अगर आपके बच्चे खाते हैं तो वह आधा चम्मच खाएं शहद में मिला के। इसको खाने से आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। सीतोपलाद चूर्ण खाने के बाद आप आधे से 1 घंटे कुछ ना खाएं तो आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे और आपकी खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं सीतोपलाद चूर्ण खाने से हमें क्या नुकसान हो सकते हैं। सीतोपलाद चूर्ण खाने से हमें कोई नुकसान नहीं होते हैं। यह नेचुरल चीज़ों से बना हुआ एक आयुर्वेदिक पाउडर है। इसको खाने से हमें कोई परेशानी नहीं होती है। सीतोपलाद चूर्ण का सेवन महिलाएं, पुरुष, बच्चे सभी लोग कर सकते हैं। सभी के लिए बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई हुई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों से शेयर करें। ऐसी ही मेडिसिन के बारे में या चूर्ण के बारे में कोई जानकारी लेनी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे ऐसी ही जानकारी लेकर। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।